आज इकबाल की अंदर बाबा होने रमतुल्लाले के साथ सत्ताईस जनवरी को हुआ उस वो इकबाल ये बड़ा अजीब अच्छा दिन है इकबाल का कि उसी जगह पहुंच गए हैं दस साल में जहाँ से काफिला शुरू हुआ था अल्लाह के दोस्त तो दुनिया में आते हैं और यहाँ अपनी रोशनिया अपने अनुवार छोड़ जाते हैं अल्लाह के दोस्तों की अजीब शान है कि उनकी जुबान से निकले हुए अल्फाज के रूप में ढकते हैं वो तो आवाज फिजा में मुंतशिब नहीं हो जाती थी बल्कि फिजा में ठहर जाती और फिजा में वो आवाज परवाह करती रहती है और उन लोगों के ऊपर अनवार की बारिश बरसती रहती है जो अल्लाह के दोस्तों से मोहब्बत कोई बंदा जो अल्लाह के दोस्त है वो जिस्मानी तौर पर तो हमसे दूर हो जाता है लेकिन उसकी आवाज़

कि की उम्मत के दिल में जो हुजूर की मोहबत है उसमें चौदह सौ साल का फासला जब भी कोई उम्मीद ही अपने दिल में झांकता है तो लगता है कि की रसूल बंदे की अपनी ज्यादा थी अल्लाह तला का महबूब का नूर दिलों में भाव और ये वो नूर ही है जिसका मुतारा चौदह सौ साल से बराबर होता रहा है और आज भी वो मुता हमारे सामने है आप और फरमाएं कि शहर से दूर गिराने में जंगल में आमान है ना कोई आबादी है ना ट्रांसपोर्ट है ना कोई शौक है लोग दूर दराज से चले आ रहे इसलिए चले आ रहे इसलिए चले आ रहे हैं कि लोगों के दिल में अल्लाह के महबूब का दूर बराबर पर वो धूल हमें इस बात पर मजबूर करता है कि जहां भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम ग्रामीण का तस्करा हो वहां पहुंचाना चाहिए इसलिए कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र मुबारक होता है तो हमारे दिल के अंदर जो नूर नबूवत है उसमें इजाफा होता है और जैसे जैसे नूर नबूवत में इजाफा होता है उसी नाज़मस है हमारा ताल्लुक अल्लाह के साथ भी करीब होता है ये दुनिया आलम में ऐसा है यहाँ कोई भी काम हो उसमें वसीला जरूरी है बगैर वसीले के यहाँ कुछ काम नहीं होता अल्लाह ने किरदार भी ऐसा बनाया। है और बाद सही है जब हम बगैर वसीले के पैदा नहीं हो सकते तो हमारी जिंदगी बगैर वसीले के कैसे हो सकती तो जिस तरह माँ बाप जिस्मानी पैदाइश नजरिया बनते हैं और बंदा माँ बाप के संपुर में माँ बाप के साय में बड़ा होदक जाता है जवान हो, हो जाता है और खुद भी माँ बाप हो जाता है ये दुनिया बगैर वसी के बगैर जरिए के रह सकती इसलिए कि अल्लाह ने खानून ही बनाया अब ये ने ये कानून बना दिया और हमारी मजबूरी ये ठहरी के बगैर वसीले के हम दुनिया का कोई काम नहीं कर सकते तो सीधी सी बात है कि इस कानून के तहत बगैर वसीले के हम अल्लाह तक भी रसाई हासिल नहीं कर सकते और वो वसीला अल्लाह ने मखलूक और अपने दरमियान में पैदा करो आदम अलैहिस्सलाम से लेकर रिसालत मा फखर मौजूदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक आज तक 1 लाख 24 हजार के नंबर पर शीश लाए और जब हुजूर पाक ने शीश लिया तो वो पैगंबरी का सिलसिला खत्म अब इसको हम मोटी जुबान में यूं भी कह सकते हैं कि अल्लाह तक पहुंचने के लिए 1 लाख 24 हजार सीढ़ियों की जरूरत जब तक तो कोई बंदा एक लाख चौबीस हजार सीढ़ी अंगूर नहीं कर लेगा वो अल्लाह तक नहीं पहुंच लेकिन हमारे खुश नसीबी ये है कि हमें एक लाख चौबीस हजार सीढ़ी अंगूर नहीं करनी पड़ती इसलिए कि हमारा पैगंबर तो आखिरी सीढ़ी हमारे लिए एक लाख चौबीस हजार सीढ़ियों का गुजरना जरूरी नहीं, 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 नहीं। फिर अल्लाह ने क्योंकि के इस, दुनिया इस, इस दुनिया में दिशम नहीं भी इसलिए है कि अगर पाक इस दुनिया में हमेशा हमेशा के लिए कायम रहते तो इंसान जैसा जिरा करने वाला

तो इसलिए दस्तूर के तहत जो दस्तूर, ने तो उस दस्तूर के पर्दा पर्दा ने फरमा लिया अब, तो अब मसला ये हुआ कि जो आखिरी सीढ़ी तो हमारे सामने आ गई है आखिरी सीढ़ी की निशानदेही कौन गई तो अल्लाह पाक ने अपने दोस्तों का सिलसिला कायम किया वो सारे इलाके के दोस्त हैं, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वारिस और उलमा है यानी जिस तरह एक लाख चौबीस हजार पैगम्बरों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की निशानदेही की और ऐलान करते रहे

कि भाई अगर दीन और दुनिया की शहादत हासिल करनी है तो अल्लाह के महबूब से मोहब्बत करो जब अल्लाह के महबूब से मोहब्बत करोगे तो अल्लाह तुम से तुमसे मोहब्बत करो यो का जो लोग अल्लाह के महबूब से मोहब्बत करते हैं अल्लाह। और है, आपके सामने उसका बच्चा है कोई आदमी को प्यार करता है तो माँ का दिल उससे ज्यादा खुश होता है जितना वो खुद प्यार की तो मिशाल है अल्लाह की महबूब से मुहब्बत दी जाती है तो अल्लाह की मोहब्बत करती है मेरे पास एक मजदूर मुझे इतनी तो अच्छी बात सुनाई बहुत खुश हुआ देखो भाई हमारी समझ में तो एक बात आई वो ये है कि तुम्हारा एक बहुत ही दोस्त है करीब करीब कोई बंदा आता है और तुम्हें बुरा भला है

पकड़ ले इसलिए कि अल्लाह की शान के खिलाफ है कि अल्लाह अपने महबूब की शान में कोई गुस्ताखे और आज जो मुसलमानों का हाल है पूरी दुनिया में खूबसा उन इलाकों में जो हमारे लिए वो तब है वहां यही है अल्लाह मुस्लिम, मुस्लिम के, अल्ला के महबूब की वो तो मोहब्बत नहीं रही जो साहिबा क्राम तो में थीन में थी जब तक मुसलमानों में अल्लाह के महबूब की मोहब्बत गायब रही मुसलमान तरक्त और जब मुसलमानों के अंदर से अल्लाह के महदूब में मोहब्बत कम हुई उसी मुनासिब से मुसलमान जमीन खाब होते चले गए जिल्लतुस्वाई का भी आलम है गैर मुस्लिम फौजें हमारे वहां मकामा के मुकदस में मौजूद है और हम पैसे भी उन्हें दे रहे हैं और अपने आदमी को लड़वा दे रहे हैं यह असल में अल्लाह के जितने दोस्त थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जितने उलमा उम्मत है, के उलमा हैं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ईद में न से आस्था है उनका भी एक ही मकाम है कि अल्लाह के महबूब से मोहब्बत करो जब तुम अल्लाह के महबूब से मोहब्बत करोगे तो तुम्हारे अंदर वो अश्क पैदा हो जाएगा

और जब हमारे और तो, तो, हम भी से इसी तरह तो ये जो दाम है इनका भी यही फैलाव है की अल्लाह की मखलूब से मोहब्बत करो ना कोई बड़ा है ना कोई छोटा है न कोई काला है न कोई बुरा है अल्लाह के नजदीक

आदम की भी पांच अगर औलादम की औलादे सब आदम की बेटे आदम की औलाद में वो लोग मस्जिद है जो जिन लोगों ने आदम की नबूवत का नूर कबूल किया और जिन लोगों ने हाबील काबील कहा आपने पढ़ाई होगा ना कबूल कि किया वो आदम की औलादेक वह शहीद औला नहीं है ना समाज तो फर्मा बरदार औला करने के लिए जरूरी है कि हम अपने बाप का सहन अपने अंदर मुंतकिल करें और अपने बाप के नक्शे कदम पर चले यही तालीमात है सारे पैगम्बरों की और यही तालीमात है पैगम्बरों के बाद उनके सहाबा की और यही तालीम है पैगम्बर आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और यही तालीम है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोस्त और यार की तो आज की नशिश में माशाल्लाह इतने सारे लोग जमा हैं तो इतना तो हमें जरूर तय करके उठना है कि जिस तरह आज हम मोहब्बत और प्यार के रिश्ते में बने हुए दूर दराज बयाबान में आकर जमा हो गए हैं इस रिश्ते को हम कायम रखेंगे और आपस में एक दूसरे से मोहब्बत करेंगे आपस में एक दूसरे के लिए इशारा करेंगे

तो आज की मजलिस में आप हजरात की इतनी बड़ी तदाद में शिरकत हमारे लिए हम सब के लिए बड़ी खुशी का बाइस है कि अल्लाह का बड़ा करम है अल्लाह का बड़ा इनाम है कि हमने 20 साल पहले जो जमीन में बेरोजकारी की थी अब माशाल्लाह वो जमीन एक बाप की शक्ल में हमारे सामने है आप सब लोग बाकी हैं अल्लाह ताला हमने मजीद तो शिकता फ़रमाया कि हम हाँ और ये अल्लाह के नक्शे पर चलकर बाबा औलिया रहमतुल्लाह अलैहि की तालीमात पर अमल करके आपस में भाईचारे के साथ मोहब्बत के साथ अखुवत के साथ के दूसरे के लिए इशार करने के साथ-साथ के विलागि शिष्ट कार्य हम चाहते हैं कि हुजूर खंदिर बाबा और अली अब्दुल अल्लाह अलैहि औला सिलसिले अदीमिया के, के तमाम कारकून ये साबित करें कि इस दुनिया में ऐसे लोग मौजूद हैं कि जो किसी से मिलते हैं तो अल्लाह के लिए मिलते हैं जो किसी से मोहब्बत करते हैं तो अल्लाह के लिए मोहब्बत करते हैं और अगर किसी से इख्तलाफ करते हैं तो अल्लाह के लिए करते हैं उसमें उनकी सा शामिल नहीं अल्लाह ताला हम सब को तो अफीर तो तो दे देर दे बहुत सारी हो गई आप लोगों को भूख भी लग रही पेट भी साथ लगाया